मूवीज में सुनाई देने वाले साउंड इफेक्ट्स असल में असली होते ही नहीं, इन्हें मूवी बनने के बाद बनाया जाता है, जिन्हें आप भी बना सकते हैं। नंबर 1, मूवीज में जब घोड़े दौड़ते हैं तो उनकी आवाज कुछ इस प्रकार से बनाई जाती है जो एकदम रियलिस्टिक लगती है। नंबर 2, जब फिल्मों में ये आंधी तूफान आते हैं तो इनकी आवाज इन स्टील की गोलियों के सरफेस पर फेंकने से बनती है, जो रियल में कुछ ऐसी होती है। नंबर 3, जब फिल्मों में इंसान चलता है तो उसकी आवाज कुछ इस प्रकार से बनाई जाती है, यानी